हेलो दोस्तों, मैं हूँ केतकी पुणे से। चलो बनाते हैं क्यूट सा फटाफट वाला बनने वाला डीआईवाई। और उसके साथ लेके जाती हूँ एक 2-4 साल पहले जब लॉकडाउन लगा था। उस टाइम पे हम सब में एक ऐसा कीड़ा घुस गया था कि हमने घर के कोई कोने को छोड़ा नहीं डेकोरेट करने के लिए, बी एट लिविंग रूम, बेडरूम, किचन, बालकनी, यहाँ तक कि बाथरूम तक को नहीं छोड़ा था। मैं कहती हूँ बस 20-25 साल पीछे चलिए, याद कीजिए हमारी मम्मियाँ उनके किचन को कैसे डेकोरेट करती थी। उनके लिए तो हर 2 महीने में अच्छा खासा धुला हुआ किचन, साफ सुथरे डब्बे और टेस्टी टेस्टी खाना, और उसी के साथ में थोड़ा सा मनी प्लांट, कांच की बोतल में रंग बिरंगी दालें और फ्लावर्स। इससे ही वो उनके किचन को डेकोरेट करती थी। तो मैंने सोचा क्यों ना ये वाला डीआईवाई बना के मेरी मम्मा को गिफ्ट करूं। कैसे लगा ये वाला आइडिया, जरूर बताइए।